नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल टेक्नो व्हील्स में। और यहां पे हम लेके आए हैं आज आपके लिए खूब सारी न्यूज़। तो आशा करूंगा आपको ये न्यूज़ पसंद आएगी। तो चलिए पता लगाते हैं। चलिए दोस्तों, पता लगा लेते हैं आज के इस डेली वीडियोस के बारे में। और आशा करता हूँ आपको हमारे प्रीवियस वीडियोस पसंद आए होंगे। यहाँ पर आप जानते हैं आज है 2 सितंबर और यहाँ पर गणेश जी आ चुके हैं। तो आप सभी को गणेश चतुर्थी की बहुत बहुत शुभकामनाएं। और आशा करते हैं कि ये गणेश चतुर्थी आपकी बहुत अच्छी निकलेगी और खूब मजे उठाएंगे और खूब मोदक खाएंगे। यहाँ पे बात कर लें आज के सबसे पहले डेली वीडियोस की, तो ये आ रही है एंड्रॉइड 10 से। और यहाँ पर कैनेडियन कैरियर ने बता दिया है कि गूगल पिक्सल फोन में कब आपको देखने को मिलेगा एंड्रॉइड 10। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये डेट सामने आई है, जिसके अंदर इन्होंने बताया कि सितंबर 3 से आपको मिलना स्टार्ट हो जाएगा, यानी कल से। और यहाँ पर कनाडा में गूगल पिक्सल जो भी यूज करते हैं वो एंड्रॉइड 10 के मजे उठा पाएंगे। तो अब वेट करते हैं, देखते क्या होता है। क्या ये एंड्रॉइड 10 कल से देखने को मिलता है कि नहीं? अगर मिलता है तो क्या क्या नई नई चीजें होती है और किस प्रकार से एक्सपीरियंस देखने को मिलता है। तो आप बताइए क्या सोचते हैं और क्या भी वेट कर रहे हैं एंड्रॉइड 10 का? तो कमेंट कीजिए और बताइए। बात करें अगली डेली डॉज की, तो ये आ रही है एप्पल आईफोन 11 सीरीज से। और यहाँ पे आई है 2 लीक सामने। और यहाँ पे मालूम पड़ा है कि इसकी जो प्री ऑर्डर है वो स्टार्ट हो जाएगी 13 तारीख से, यानी 13 सितंबर से। और 20 सितंबर को सेल स्टार्ट हो जाएगी। यहाँ पे बात करें अगली लीक की, तो ये लीक की थी कि इसकी प्राइसिंग स्टार्ट होगी $749 से और ये जाएगी $1099 तक। तो यहाँ पे कुछ इस प्रकार से प्राइसिंग देखने को मिल सकती है और कुछ इस प्रकार से आपको प्री ऑर्डर और सेल की डेट देखने को मिल सकती है। तो अब वेट करते हैं 10 सितंबर का और देखते हैं किस प्रकार से एप्पल नई आईफोन सीरीज लेके आता है, साथ ही साथ और क्या क्या चीजें देखने को मिलती है। बात करें अगली डेली डॉज की, तो यह आ रही है एक रिपोर्ट से। और ये रिपोर्ट बोलती है कि सैमसंग गैलेक्सी S11 के अंदर आपको मिलेंगे अलग अलग ऑप्शन, जिसके अंदर आपको 128 GB इंटरनल स्टोरेज से लेकर 1 TB इंटरनल स्टोरेज ऑप्शन भी मिलेगा। तो यहाँ पर आपको खूब सारे ऑप्शन मिलने वाले हैं और हो सकता है कि आपको 5G वेरिएंट भी देखने को मिले। तो वेट करते हैं, देखते क्या होता है, किस प्रकार से सैमसंग गैलेक्सी S11 आता है, क्या होते हैं ओवरऑल फीचर, क्या प्राइसिंग रखी जाती है और कब तक मार्केट में देखने को मिलता है। बात करें अगली डेली डॉज की, तो यह आ रही है बोल्ट ऑडियो की तरफ से। और यहाँ पे इन्होंने अनवील कर दिया नया साउंड बार। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ इस प्रकार से देखने को मिलेगा। यहाँ पे बात करें इसके नाम की, तो यह है बेस बार W8 और ये आपको फ्लिपकार्ट पे मिल जाएगा। बात करें फीचर की, तो फीचर में आप देख सकते हैं आपको यहाँ 80 वॉट का ब्लूटूथ साउंड बार 2.1 ये मिलता है। यहाँ पे इसे इजीली स्प्लिट कर सकते हैं और 2 टावर में इसे कन्वर्ट कर सकते हैं। और यहाँ पर आप एक साउंड बार की तरह से भी इसे यूज कर सकते हैं। यहाँ आपको डीप बेस मिल जाएगा, पावरफुल SD ऑकोस्टिक मिल जाएगा। यहाँ पे बात करें ऑडियो चीजों की, तो यहाँ आपको इनबिल्ट सबवूफर मिलता है एक्स्ट्रा बेस के लिए। यहाँ पर आपको माइक्रो ट्विटर्स मिलते हैं, तो आपको क्रिस्टल क्लियर क्रिस्प हाई मिलेगी। यहाँ पे बात करें और चीजों की, तो यहाँ पर आप इसे इजीली तोड़ सकते हैं, यानी इसे स्प्लिट कर सकते हैं। यहाँ पे आपको रिमोट्स मिल जाते हैं। यहाँ पे आपको 360 सराउंड साउंड मिल जाएगी। यहाँ पर आप USB पोर्ट, TV पोर्ट, कोएक्साइल पोर्ट, ये सारी चीजें मिल जाएगी। और ओवरऑल आप इसे इजीली कनेक्ट कर सकते हैं टीवी, लैपटॉप, मोबाइल और टैबलेट से। यहाँ पे बात करें अवेलेबिलिटी एंड प्राइसिंग की, तो जैसा हमने बताया ये फ्लिपकार्ट पे अवेलेबल हो चुका है और यहाँ पे प्राइसिंग रखी गई है 5499 रुपीज। तो बताइए क्या सोचते हैं और क्या आप इस नए साउंड बार को लेना पसंद करेंगे? तो कमेंट कीजिए और बताइए। बात करें अगली डेली डॉज की, तो ये आ रही है ऑडियो टेक्निका कंपनी की तरफ से। और यहाँ पे इन्होंने अनवील कर दिया नया हेडफोन, ये है ATH SR30BT। और यहाँ पर आप देख ही सकते हैं कुछ इस प्रकार से ये देखने को मिलता है और लुक वाइज ये अच्छा है। यहाँ पे बात करें फीचर की, तो यहाँ पर आपको मिल जाती है 70 आवर्स की बैटरी लाइफ, जो कि अभी तक की सबसे तगड़ी है। यहाँ पे बात करें और चीजों की, तो यहाँ आपको गजब का बेस मिलेगा और जो ओवरऑल हेडफोन क्वालिटी है वो बहुत ही गजब की मिलने वाली है। यहाँ पर आपको 40 mm का ड्राइवर मिलता है। यहाँ पे बात करें और चीजों की, तो यहाँ कंपनी ने कहा है कि साउंड क्वालिटी तो अच्छी मिलेगी, बैटरी लाइफ अच्छी मिलेगी, परंतु जब आप इसे लगाएंगे तो कंफर्टनेस भी अच्छी आपको मिलेगी। यहाँ पे बात करें अवेलेबिलिटी एंड प्राइसिंग की, तो ये अवेलेबल हो चुका है और यहाँ पे प्राइसिंग रखी गई है 7990। तो बताइए क्या सोचते हैं और क्या आप इस हेडफोन को लेना पसंद करेंगे? तो कमेंट कीजिए और बताइए। बात करें अगली डेली डॉज की, ये आ रही है सोनी Xperia 2 से। और यहाँ पे आई है कुछ नए रेंडर सामने।
ये अनऑफिशियल रेंडर्स हैं और यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ इस प्रकार से इसका लुक देखने को मिलेगा। 3 कैमरा आपको बैक में मिल रहे हैं, एलईडी फ्लैश मिल रही है, आपको बड़ी स्क्रीन मिल रही है। यहाँ पे बात करें और चीजों की तो आप देख सकते हैं कुछ इस प्रकार से आपको साइड्स देखने को मिलेंगे। एक साइड में आपको मिल रहा है फिंगरप्रिंट सेंसर और सारे बटन्स मिल रहे हैं, दूसरी साइड में आपको यहाँ पे सिम स्लॉट देखने को मिल सकती है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ इस प्रकार से आपको ऊपर नीचे का भी देखने को मिल जाएगा। तो ओवरऑल लुक वाइज ये ठीक ठाक लग रहा है। अब देखते हैं क्या होता है, किस प्रकार से सोनी एक्सपीरिया 2 आता है, क्या होते हैं इसके अंदर ओवरऑल फीचर और कब तक मार्केट में देखने को मिलता है। तो आप बताइए क्या सोचते हैं और क्या आपको ये लुक पसंद आया कि नहीं आया, कमेंट कीजिए और बताइए। बात करें अगली डेली डोज की तो ये आ रही है एप्पल की तरफ से और यहाँ पे इन्होंने इनिशिएट किया है स्क्रीन रिप्लेसमेंट प्रोग्राम को और ये देखने को मिलेगा आपको एल्यूमिनियम वॉच सीरीज 2 और 3 के लिए, साथ ही साथ इनकी जो नाइक प्लस वाली वॉच है उसके लिए भी देखने को मिलेगा। यहाँ पे बात करें क्यों लेके आए हैं तो हाल ही में बहुत सारे यूजर्स ने बताया कि इनकी स्क्रीन टूट गई कुछ इस प्रकार से और उसी के कारण यहाँ पे इन्होंने ये प्रोग्राम इनिशिएट किया है। तो बताइए क्या सोचते हैं और क्या आपको भी कोई ऐसी इश्यू आई है इन तीनों स्मार्ट वॉच के अंदर। बात करें अगली डेली डॉज की तो यह आ रही है BMW की तरफ से और यहाँ पे इन्होंने अनवील कर दी है नई X6 वेंटा ब्लैक को और यहाँ पर आप देख सकते हैं ये है दुनिया की सबसे डार्केस्ट ब्लैक कलर और यहाँ पर आप देखेंगे तो फ्रंट में आपको किडनी ग्रिल मिल रहा है जो ग्लो हो रहा है और LED हेडलैम्प्स मिल रहे हैं। यहाँ पर ओवरऑल लुक वाइज बहुत ही क्लियर लग रही है, बैक लुक भी आप देख सकते हैं, साइड लुक भी आप देख सकते हैं। यहाँ पे बात करें और चीजों की तो कंपनी ने बताया कि ये जो वेंटा है ये स्टैंड करता है वर्टिकल अलाइन नैनो ट्यूब एरे के लिए। यहाँ पे बात करें और चीजों की तो यहाँ पर लुकिंग वाइज ये बहुत अच्छी लग रही है। बात करें इंजन की तो यहाँ आपको 3.0 लीटर टर्बोचार्ज 6 सिलेंडर इंजन मिल जाता है जो जनरेट करता है 300 bhp पावर और 407 Nm टॉर्क। यहाँ पर आपको X ड्राइव 50i भी मिलता है जिसके अंदर आपको 4.4 लीटर टर्बो V8 इंजन मिल जाएगा जो जनरेट करता है 443 bhp पावर और 650 Nm का टॉर्क। यहाँ पर आपको 8 स्पीड ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन मिल जाता है। X ड्राइव के कारण आपको AWD सिस्टम भी मिल जाएगा। तो ओवरऑल देखेंगे तो बहुत ही गजब की गाड़ी लग रही है। यहाँ पे बात करें अवेलेबिलिटी एंड प्राइसिंग की तो कुछ अभी मालूम नहीं है। तो आप बताइए क्या सोचते हैं और क्या आपको BMW X6 वेंटा ब्लैक पसंद आई कि नहीं आई, कमेंट कीजिए और बताइए। बात करें अगली डेली डॉज की तो यह आ रही है रेनॉल्ट की आने वाली HBC कॉम्पैक्ट SUV से और यहाँ पे मालूम पड़ा है कि ये आपको देखने को मिल सकती है 2020 ऑटो एक्सपो में और यहाँ पर अगले साल ये लॉन्च हो जाएगी। तो अब देखते हैं किस प्रकार से रेनॉल्ट की ये HBC कॉम्पैक्ट SUV आती है, क्या ओवरऑल फीचर देखने को मिलते हैं और किस प्रकार से इसका लुक बैठता है। तो आप बताइए क्या सोचते हैं और क्या आप इस कॉम्पैक्ट SUV को लेना पसंद करेंगे, तो कमेंट कीजिए और बताइए। बात करें अगली डेली डॉज की तो यह आ रही है मोटर व्हीकल एक्ट 2019 से और यहाँ पर ये कल से लागू हो चुका है और यहाँ पर अगर आप तोड़ते हैं कोई रूल तो यहाँ आपको अच्छा खासा फाइन देना होगा और यहाँ पे आपको जानना है क्या फाइन है और किस प्रकार से ये पूरा एक्ट है। तो आप नीचे जाइए, हमने वीडियो बनाया था, वहां पे आप जाके इसके बारे में और पता लगा सकते हैं। बात करें अगली और फाइनल डेली डॉज की तो ये आ रही है निसान की तरफ से और यहाँ पे मालूम पड़ा है कि ये यूरोप में लॉन्च करने वाले हैं नई गाड़ी को, ये है ड्यूक और यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ इस प्रकार से ये टीजर सामने आया है। यहाँ पे LED हेडलैम्प्स मिलेंगे और आपको स्पॉइलर मिलेगा और लग रहा है कि कुछ किलर यहाँ आ सकता है। तो आप वेट करते हैं कल का और देखते हैं किस प्रकार से निसान की ये नई गाड़ी आती है, क्या होते हैं इसके अंदर ओवरऑल फीचर और क्या ये इंडिया मार्केट में देखने को मिलती कि नहीं। तो आप बताइए क्या सोचते हैं और क्या आपको ये टीजर पसंद आया कि नहीं आया, कमेंट कीजिए और बताइए। साथ ही साथ बताइए कैसा लगा आज का डेली डोज। अगर अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, जितना हो सके इसे फैलाइए और हो सके तो डोनेट कीजिए। मिलता हूं मैं आपसे अगली वीडियो में, आज के लिए इतना ही था। मैं था आपका दोस्त अमन सारड़ा। भारत माता की जय।